तो अगर चंडीगढ़ की भीड़ भाड़ वाली दुनिया से तुम भी परेशान हो चुके हो तो तुम आ सकते हो सुखना लेक के पीछे स्थित इस नेचर ट्रेल में। यह स्टार्टिंग पॉइंट, यहाँ से हम पूरा घूमेंगे आज। तो ट्रेल में घुसते ही तुम्हें लगेगा कि तुम अलग ही जादुई दुनिया में आ चुके हो। यहाँ से लेक का नजारा भी बिल्कुल अलग सा दिखाई देता है और यहाँ पे जानवर भी खुद तुम्हारा वेलकम करते हैं। फाइनली भाई आधे पौने घंटे से हम जानवर की जान पर ढूंढने जाए, माइंड ब्लो हो जाएगा आपका। तो इस ट्रेल में तुम्हें देखने को मिल सकते हैं 150 से ज्यादा पक्षी और हिरण जैसे प्यारे जानवर जो कि तुम्हारे साथ साथ ही चलते हैं। इस ट्रेल पे आपको सफाई का सबसे ज्यादा ध्यान रखना है क्योंकि पकड़े जाने पर आपको जुर्माना भी लग सकता है। और यहाँ की सारी डिटेल्स, टाइमिंग और लोकेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और यहाँ अगर जाओगे तो मेरे कमेंट्स में आके थैंक यू लिख देना।